बबल रैप की कितनी लेयर्स की जरूरत पड़ेगी एक पंच को रोकने के लिए? एक लेयर, ओ भाई 5 लेयर्स। इससे तो बिल्कुल भी जरा सी भी हेल्प नहीं हुई। 10 लेयर्स। पेट फाड़ देगा ये पहले भाई। से थोड़ा बेहतर था। 50 लेयर्स। ओ अभी भी दर्द हो रहा है। इतने सारे लेयर्स हैं। हाँ, ये ठीक था। देखो, ये काम कर रहा है। पूरे 250 लेयर्स हो गए हैं। रुको, अगर पंच फील नहीं हुआ, सब्सक्राइब करना पड़ेगा। खतरनाक फील नहीं भाई। हुआ। चलो